तो हेलो साथियों, मैं कौन आ चुके हैं जम्मू में संडे मार्केट। जैसे कि आपको पता ही है, फैंसी कबूतर भाई चौक पे आए हुए थे। काफ़ी अच्छा चौक लगा था, काफ़ी कम कम प्राइस से भाई कबूतर मिल रहे थे। ठीक है भाई। अगर भाई वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना और अपने छोटे भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो भाई एक कबूतर लेकर आए हुए हैं और उसमें पिल सिविल के सब है, वो पटियाला था। ये जैसे कि आप देख सकते हो भाई कबूतर है। भाई जिन भाई कबूतर है वो भाई है नहीं अभी यहाँ पे। भाई आप कबूतर को कर लो। तो भाई ये कबूतर लेकर आए हुए हैं, 3 कबूतर। भाई ये जीरी है, सहारनपुरी मादिन है भाई ये। अच्छा भाई ये मादिन है। और भाई ये दोनों कौन से हैं? ये दिवाली मादिन है, एक वो पट्टा है पता है। अच्छा भाई क्या क्या मांग रहे भाई इनके? भाई इनके 300 भाई 300 मांग रहे हैं इनके। परसेंट आते हो भाई? हाँ भाई हरसेंट आते हो। वही नंबर दे सकते हो अपना? 87 66 22 82 98। ये भाई कौन? किसी को मैच पाइप चाहिए हो, कैरियर चाहिए हो, बॉसरे चाहिए हो, वो भी मिल जाएंगे। अच्छा भाई। तो भाई फैंसी कबूतर भी है भाई के पास। तो एक भाई ने भाई ये कबूतर खरीदा है। कितना खरीदा भाई ये? अच्छा भाई कौन सा कबूतर भाई ये? गोला कबूतर है, उड़ाने के लिए लिया है। अच्छा भाई। तो भाई सलीम भाई ये कुछ कबूतर लेकर आए हुए हैं। तो देखिए देख सकते हो सारे मद्रासी कबूतर हैं, लिखे मद्रासी सारे हैं इसमें। ये देख सकते हो भाई, इसमें एक मद्रासी पट्टा भी है। मद्रासी भाई क्या क्या मांग रहे हो इनके? 400 रुपये भाई। 400 रुपये के कबूतर है इसमें। ने कबूतर खरीदा है, जैसा कि आप देख सकते हो पिल का कबूतर है। 250 रुपये का खरीदा भाई ने। भाई काफी अच्छा कबूतर है। ये देखो भाई एक और खरीदा है, ये वाला कबूतर है भाई वो। ये भाई 250 का लिया है। तो भाई एक कबूतर लेकर आए हुए हैं, 3 कबूतर गोले कबूतर है। क्या क्या मांग रहे हो भाई कबूतर का प्राइस क्या है? मैं इसकी काले वाले को 1500 मांग रहा हूँ। अगर कोई मुझे 1000 रुपये देगा तो मैं उसको 1000 रुपये का दे दूँगा। भाई 1500 रुपये मांग रहे हैं इसके काले के। भाई 1000 में दे देंगे लास्ट। और भाई वाइट के? वाइट का 1000 मांग रहा हूँ, 700 रुपये तक का दे। अच्छा भाई वाइट के 1000 मांग रहे हैं, 700 तक का दे देंगे। तो भाई काले के? काले का 500 रुपये। क्या भाई? 500 रुपये। अच्छा भाई 500 रुपये मांग रहे हैं। हर संडे आते हो? हाँ जी। तो नंबर दे सकते हो अपना? नंबर मेरा फोन बंद है अभी। तो भाई नाम क्या है आपका? राजू। राजू भाई का नाम है भाई। हर संडे आते हैं, दिल्ली में जाने वाली हूँ। ये भाई है। वही कबूतर लेकर आए हुए हैं, गोले कबूतर। भाई गोले ना ये सारे गोले हैं भाई। तो किस किस प्राइस के? अच्छा भाई सारे पट्टे हैं भाई। ये क्या क्या प्राइस का कबूतर है इसमें? भाई 300 वाले भी हैं भाई, 400 वाले भी हैं भाई। सारे पट्टे हैं भाई। नाम क्या भाई आपका? रईसुद्दीन भाई का नाम। भाई हर संडे आते हैं। तो भाई ये कबूतर लेकर आए हुए हैं। भाई कौन सा कबूतर है ये? काबली मद्रासी। भाई सभी कबूतर है मतलब इसमें। भाई ये की वाइट मद्रासी है, फिर भाई काबली। सहारनपुरी भाई कबूतर भी हैं। मादिन ना भाई? ये मादिन है। मादिन क्या मांग रहा है इसकी प्राइस क्या है? इसके 2000 रुपये। अच्छा थोड़े बहुत कम हो जाएंगे। हाँ नेगोशिएबल हो जाएगा। परसेंट आते भाई? नहीं कभी कभार आते हैं। भाई कभी कभार आते हैं। नाम क्या भाई आपका? नाम है शाबिद। शाबिद भाई, शाबिद भाई का नाम है। देखो मोबाइल। न रहे मादिन? ये ना रहे। अच्छा क्या मांग रहे हैं इसके? 500 रुपये। ये थोड़े बहुत कम हो जाएंगे? हाँ कम हो जाएंगे। भाई नेगोशिएबल प्राइस है, थोड़ा बहुत कम हो जाएगा। मेरे भाई और ये कबूतर 100 रुपये का। नगर मादिन है। ये ना रहे। 100 रुपये का दे रहे हो?
एक कबूतर और है 150 रुपये का दिखाता हूँ। भैया अलग अलग प्राइस कबूतर हैं भाई के पास। अरे बहुत कम रेट के हैं, आओ लो ले जाओ। ये देखो ये मद्रासी है भी। हाँ ये भी मदरासी मादिन, ये 150 रुपये की है। 150 रुपये। उधर वाली आँख दिखा देना। सोने की आते हैं, आराम से यहाँ से देखो वहाँ से देखो, आँखों को तो मार देने लगा। और तुम्हारा एक ही कबूतर 100 रुपये का ये रहा। एक ये रहा मदरासी, ये भी 100 रुपये का। हाँ ये भी 100 रुपये का। अच्छा भाई नरम आदमी है भाई ये ना अंडे बच्चे करते हैं भाई। अंडे बच्चे सब करते हैं, लॉकडाउन अभी खुला संभाल सकते हैं। और एक कबूतर है ये भी 100 रुपये का। ये देखो भाई लाल चमेलिया क्या बोलते हैं पंजाबी है, 100 रुपये का। ये भी 100 रुपये। हाँ आओ ले जाओ। ये देखो भाई कबूतर। तो भाई एक भाई कबूतर लेकर आए हुए हैं। कौन सा कबूतर है भाई ये? बोले कबूतर भाई, बोले कबूतर है भाई सारे। क्या क्या प्राइस है भाई इनका? अरे तो ये नहीं वीडियो बना रहे हैं, तुम बता दो पैसे। 300 रुपये के भाई कबूतर है। आप देख सकते हो भाई ये कबूतर। एक आध निकाल के दिखा दो कल फोटिया। पर्सन रहते हो भाई? भाई कभी कभार आते हैं। पिलका ना भाई, मतलब मद्रासी कौन सा है? अच्छा भाई पिलका मद्रासी कबूतर है। नरे मादिन, नरे मादिन। अच्छा भाई क्या प्राइस है इनका? 400 रुपये। 400 रुपये। और भाई एक भाई ये कबूतर भी लेकर आए हुए हैं काला। ये नरे क्या क्या प्राइस है इनका? इनके 1500 रुपये जोड़ेगा। अच्छा थोड़ा बहुत कम हो जाएंगे? थोड़ा बहुत कम हो जाएंगे। 1200 लग जाएगा। अच्छा भाई लास्ट भाई 1200 लगा देंगे। परसेंट आते हो? नहीं कभी कभार आता भाई कभी कभार आते हैं। नाम क्या भाई? वसीम। वसीम भाई का नाम है। कौन सा मुर्गा है भाई ये? राज बुल्टा। अच्छा भाई क्या मांग रहे हो भाई इसका प्राइस क्या है? 3000 मांग रहे हैं भाई इसके। 3000 को मांगे इसके। भाई ये मुर्गी लेकर आए हुए हैं। कौन सी मुर्गी भाई ये? असूल मुर्गी है। असील मुर्गी अंडे देती भी है? अंडे दे चुकी है। अच्छा अभी ये कुड़क है, कुड़क बोलते हैं जब जैसे ये अंडे दे चुकी है तो अभी ये अंडों पे बैठने के लिए तैयार है। और 20-22 दिन में इसके बच्चे भी निकल जाएंगे। तो भाई क्या मांग रहे हो भाई इसके? भाई इसके मांग तो 2000 रुपये हैं। तो भाई लास्ट कितने में? लास्ट जो भी अपने